हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं जो आप लोगों को बताने जा रहा हूँ वो हर किसी को हर घर में साल में एक दो बार तो हो ही जाता है। दोस्तों, आज की मेरी टॉपिक है कॉमन कोल्ड, सामान्य सर्दी जुकाम। सामान्य सर्दी जुकाम क्या होता है? हमारे अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक में इन्फ्लामेशन होने के कारण जो भी इन्फ्लामेशन मतलब सूजन वगैरह हो जाना, तो उसके कारण जो भी इरिटेशन पैदा होती है, जैसे गले में खराश, आँखों और सांस नलिकाएं, ये सब में इन्फ्लामेशन हो जाता है तो उसे कॉमन कोल्ड कहते हैं। इसमें क्या क्या होता है? रनिंग नोज होता है और सोर थ्रोट होता है, हेडेक, फीवर, खांसी, ये सब सामान्य लक्षण होते हैं। इसके इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है? 4 से 5 दिन का होता है। दोस्तों, इसके कारण क्या होता है? यह एक राइनो वायरस या इन्फ्लुएंजा वायरस के द्वारा होता है। वैसे तो बहुत सारे वायरस इसमें सम्मिलित होते हैं। लाइक अभी जैसे देखा जाए तो सो मैनी टाइप ऑफ वायरस आ रहे हैं, नए नए भी हैं और कुछ पुराने भी हैं। लेकिन मेनली जो होता है ये राइनो वायरस के वजह से होता है। और ये सामान्य क्यों होता है? ये क्योंकि इसमें रिप्लिकेशन नहीं होता है। ये ज़्यादा ग्रोथ करके लोअर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में नहीं जाता है, इसलिए ये अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन को में ही रहता है, उसी अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक को ही इन्वॉल्व करता है। इसलिए इसको सामान्य खांसी जुकाम के रूप में जाना जाता है। दोस्तों, आप लोगों को बताऊं, इसको हिस्ट्री से ही डायग्नोस किया जाता है। हम पूछते हैं, आप पेशेंट का हिस्ट्री लेने से ही पता चलता है हाँ कॉमन कफ कोल्ड है। इसके साथ साथ इन्वेस्टिगेशन में यदि आपको मोर देन 7 डेज से ऊपर आपको खांसी जुकाम है, उसके साथ साथ यदि ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी है तो चेस्ट एक्सरे वगैरह की ज़रूरत पड़ सकती है, सीबीसी की ज़रूरत पड़ सकती है। अदरवाइज कोई इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत नहीं है। और इसमें जब कॉमन कोल्ड होता है उसमें सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट लेते हैं। जैसे आपको बुखार है तो बुखार की दवा लेना है और उसके साथ साथ एंटी एलर्जिक ड्रग लेना है, भाप लेना है, स्टीम इनहेलेशन लेना है, सोर थ्रोट वगैरह है तो गार्गरिंग करना है। इसमें मुख्यतः एंटीबायोटिक्स वगैरह का कोई रोल नहीं है। और सामान्य तौर पे आप चाहे तो होम जो मेडिकेशन है उससे भी इसको ट्रीट कर सकते हैं। यदि आपको कॉमन कोल्ड होने के बाद ब्रीथिंग डिफ़िकल्टी वगैरह हो रही है, या तो आपको सांस फूल रही है, थकान ज़्यादा आ रही है, आप बहुत साइनोसिस जैसा लग रहा है आपके शरीर में, तो आप अपने डॉक्टर से मिलिए और उससे मिला के उससे अपना इलाज कराइए। इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। दोस्तों, यदि ये हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।